नमस्कार दोस्तों, अगर आपको खांसी आती है, चाहे तो सूखी खांसी आती हो चाहे तो गीली खांसी आती हो। खांसी इस समय मौसम बदल रहा है, ठंडी का मौसम आ गया है। इस वीडियो में जो आज हम देसी नुस्खा बताएंगे, यह नुस्खा बहुत ही कामयाब है। खास करके जो खास कर देहात में लोग रहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है, साबित होगा। कम से कम पैसे में, बिल्कुल पैसा ना के बराबर लगेगा। और इस दवा को आप अपने घर पर ही बना सकते हैं। चाहे तो पुराना जुखाम हो या ब्रोंकाइटिस हो या सांस नली में सूजन हो या फेफड़ों में बलगम जमा रहता है या आप ठीक ठाक बैठे हैं तुरंत नाक बहने लगती है, इसनोफिलिया के लक्षण हैं। अगर अस्थमा की दिक्कत है, शुरुआती लक्षण है, अस्थमा भी इस दवा से ठीक हो जाता है। दोस्तों, आपको क्या लेना है? बांस के पत्ते लेना है, 5 से 6 पत्ती लेना है और 1 गिलास पानी में डाल देना है। फिर उसको आग पर गर्म करना है। इतना गर्म करना है, इतना गर्म करना है कि 3 हिस्सा पानी जब जल जाए, उसके बाद 1/4 हिस्सा जब पानी बचे तब उसको छान करके और गुनगुना करके हल्का काला नमक डाल करके घोट घोट करके पी लेना है। इससे नज़ला जुखाम, इसनोफिलिया, ब्रोंकाइटिस रोग ठीक हो जाता है। अगर जुखाम से बुखार बना रहता है वो भी ठीक हो जाता है। इस दवा को बनाने के लिए आपका कोई 1 रुपया खर्चा नहीं होगा। दोस्तों, अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए